दो मोर अपने अंडों से बहुत प्यार करते थे, लेकिन एक दिन एक शिकारी आता है और दोनों मोरों को गोली मार देता है। गोली मारने के बाद वो शिकारी उन दोनों को उठा ले जाता है और अंडा वहीं छोड़ देता है। एक चिड़िया, जो ये सब एक पेड़ के पीछे से देख रही थी, दौड़ती हुई आती है। वो अंडे को अपने हाथों में उठाती है और उसे अपने घोंसले में रख देती है। वो चिड़िया पूरे समय उस अंडे को प्यार से देखती रहती है। कुछ दिनों बाद उस अंडे से एक मोरनी बच्ची जन्म लेती है। मोरनी बच्ची उस चिड़िया को बहुत सम्मान से देखती है, लेकिन कुछ समय बाद मोरनी बच्ची को अपने असली माता पिता की याद आती है। वो रोने लगती है और कहती है, कोई भी अनाथ बच्चों को सब्सक्राइब नहीं करता।